तो आज कैफे की लाइटें भी फ्यूज हो गई तो उसका भी जल्दी से रिपेयर कर डाला। मिनी ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। सबका राम राम। सुबह सुबह बढ़िया धूप का मजा लेते हुए आ जाते हैं कैफे। फिर हमको आते हैं कुछ फ़ोन जिनमें होते हैं कुछ पैकिंग वाले ऑर्डर, तो उनको भी जल्दी से धनाधन निपटा ही देते हैं भैया के साथ। भैया के साथ क्यों निपटाते हैं, हम अकेले निपटाएंगे भाई, अकेले के साथ ही। इसके बाद आते हैं 2 चाय का ऑर्डर, वही भैया को दे देते हैं। फिर ये भैया घूम के आते हैं। फिर इनको भी कुछ चाहिए होता है कि एक सैंडविच और एक चाय का सेवन कराओ, तो हम भी इनका सेवन करा ही देते हैं कि बगल से एक और ऑर्डर आता है। फिर 2 कोल्ड कॉफ़ी भी बना के जीवन धन कर दो। फिर वो धनने के बाद आता है हमारे पास 3 चाय का ऑर्डर। 3 चाय के बाद आते हैं 2 भैया, उनको भी 2 चाय पिला ही देते हैं। फिर एक भैया आते हैं कोल्ड कॉफ़ी का सेवन करते हैं। फिर एक मैम आती है एक सैंडविच एक चाय का ऑर्डर करती है, तो बगल में देखते हैं कि फ्यूज होगी लाइटें, तो भी बनवा ही देते हैं। फिर 4 चाय ऑर्डर देने के बाद फिर आता है हमारे पास एक पैकिंग वाला ऑर्डर, उसको भी जल्दी से निपटा देते हैं। फिर सर लोग आते हैं, सर को 2 चाय का नशा कराने के बाद आते हैं हमारे पास जीव के वाले सर, उनको भी 3 चाय पिला के जिनका जीवन धनी कर रहे होते हैं कि बगल में 2 चाय का ऑर्डर आ जाता है, उनको भी जल्दी निपटाते हैं। फिर सैलून में 5 चाय सर्व करने के बाद पेटीएम बंद करने के बाद आते हैं घरे के लिए। मिनी ब्लॉग समाप्त करते हैं, मिलबे कल, बाय बाय।